गाड़ी को लॉक या अनलॉक करने पे ऐसी साउंड सुनाई देती होगी, एंड कई बार इस बीप से गाड़ी को हम कहीं ले जा नहीं सकते हैं घर वालों के डर से। लेकिन आपके इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सिर्फ इस की में है। मेरी गाड़ी मारुति सुजुकी की है एंड हर एक गाड़ियों में ये चीज एप्लीकेबल है। देखो, इससे फर्क नहीं पड़ता कि पास कौन सी कार हो, सब कार्स में यहाँ पे लॉक और अनलॉक के यहाँ पे बटन देखने को मिलते हैं। इसको आपको सिर्फ 3 सेकंड तक प्रेस कर कर रखना है एंड हियर इज द मैजिक। अगर आप लॉक करोगे या अनलॉक करोगे तो ये बीपिंग साउंड नहीं करती है। एंड जब भी आपको जब निकालना हो ना, तो 3 सेकंड के लिए दोनों बटन्स को प्रेस कर कर रखेंगे और उसके बाद लॉक या फिर आप अनलॉक कर सकते हो। गाड़ी नॉइज बिल्कुल नहीं करती और ये चीज़ मारुति सुजुकी, Hyundai, किया वगैरह हर एक गाड़ियों के लिए एप्लीकेबल है। और Hyundai वगैरह के लिए तो एक चीज़ आप हमेशा के लिए भी इसको ऑफ कर सकते हो, बस इसको प्रेस कर कर रखना है 10 सेकंड के लिए। 10 सेकंड के बाद आप उसके बाद इसको लॉक करो, अनलॉक करो, वो बीप साउंड नहीं करेगी। एंड रियली इंटरेस्टिंग लगी हो तो जल्दी से पेज को फॉलो कर लीजिएगा ऐसे इंटरेस्टिंग रील देखने के लिए।